गाइस वेलकम टू माय न्यू व्लॉग तो आज है सैटरडे और सटरडे मतलब सारी जो घर का काम होते हैं एक साथ करने का दिन आज थोड़ा सा और कल है संडे कल थोड़ा सा तो अभी मैं आ चुका हूँ मेरे जो रूम है वहाँ पर तो आप देख पा रहे हैं तो यहाँ पर जो आप फ्लोर देख पा रहे हैं इस फ्लोर को मैं अभी चकाचक करने वाला हूँ थोड़ा सा साफ सफाई करके तो चलिए लग जाते हैं सफाई करने में और आप लोगों को भी दिखाता हूं कैसे मैं इस रूम को चका चक करता हूं जो जानना है उसको मैं खोल दिया हूं आप आला कितना धूल जम गया यहाँ पर देखिए तो मैं अभी आ चुका मेरी जो सुबह का दूसरा नाश्ता है वो करने के लिए तो चलिए नाश्ता शुरू करते हैं आप लोग देख पा रहे हैं क्या मैं सिंपल आज मेरे जो दूसरा नाश्ता है वो कर रहा हूँ तो अभी दस बज चुके हैं और मैं अभी आ चुका हूँ मेरी जो रूम के पास छोटा सा ट्री वगैरह था वो सजाने के लिए तो मेरी बहन छोटी बहन देखिए कैसे वो गुटी से खेल रहे हैं जहाँ वहाँ से वो जो पत्थर पड़ी है वो लेकर आ तो छोटी बच्ची है वो नहीं पड़ेगा ठीक है मैं भी जाता हूँ मैं अभी लेकर आ चुकी हूँ तो एक एक देख कर कर पूरा सजा देंगे यहाँ पर मैंने अभी पूरे जो डिब्बा था उसको यहाँ पर डाल दिए हैं और एक एक करके रंग देंगे क्योंकि एक रंग दो बार हो जाएंगे तो ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा तो देख कर देते हैं यहाँ पर ठीक है मैंने अभी पूरा सज़ा दिया है और इसको अभी बक्स के अंदर ही डाल देते हैं चलो फिर तो मैं अभी गाछ की जो ऊपरा हिस्सा है वहाँ पर ही पानी डालूँगा क्योंकि बीच में है आप देख पा रहे हैं पत्थर है तो वहाँ पर पानी तो नहीं जा पाएगी थोड़ा सा फिर भी डाल देते हैं देखते हैं अभी दस बज चुके हैं और मेरी जो सुबह का दूसरा नाश्ता था वो फिलहाल कंप्लीट हो चुके हैं तो मैं अभी थोड़ा सा जाऊँगा शॉर्ट वीडियो बनाने के लिए तो चलिए शॉर्ट वीडियो बनाते हैं तो मेरा जो डॉगी है उसको मैंने खाना दे दिया है और वो कहाँ पर है देखते वो अभी हैं। तो छत पर है तो उसको बुलाते हैं खाने के लिए तो उसका जो लंच है और मैं भी मेरी जो लंच है वो करने के लिए चलता हूँ तो अभी मैं आ चुका हूँ मेरी जो लंच है वो करने के लिए तो यहाँ पर है आज इलिश माछ और तरकारी वगैरह अभी दो बज चुके हैं और मेरे जो लंच था वो तो कंप्लीट हो चुके हैं तो मैं अभी दोपहर का जो रेस्ट होता है वो रेस्ट करूँगा क्योंकि मेरे को तीन बजे वर्कआउट के लिए जाना है मैं जो रेस्ट है वो रेस्ट कर लेता हूँ मिलते हैं अब सुबह तीन बजे तो आज एक चीज़ बोलने के लिए आप लोग के सामने में आ रहा हूँ कि मेरे घर है कलकत्ता और मेरी जो मदर लैंग्वेज है वो है बंगाली तो आज से मैं मेरी जो ब्लॉग है वो बेंगोली में ही बनाऊंगा क्योंकि मेरी जो हिंदी है उतनी अच्छी नहीं है मैं देख पा रहा हूँ तो इस वजह से मेरे जो सारे आज से ब्लॉग होगी वो आज शाम से ही जो ब्लॉग होगी वो पूरा का पूरा बेंगोली में ही होगी मैं अपने जो मेरे सारे सब्सक्राइबर हैं उन लोगों को बोलना चाहता हूँ कि मेरी जो आज से ब्लॉग होगी सारी ও বেঙ্গলি মেয়ে হোক তো চালিয়ে আজ সে তো আপনারা দেখতেই পাচ্ছেন আমাদের বাড়িতে আজকে লাভ লেটারের একটা শোপিস কেনা হয়েছে এই শোপিসের ওপরে আমি এখন গাছগুলোকে ভালোভাবে সাজিয়ে দেব এবং কেমন লাগে দেখা যাক তো চলুন গাছগুলোকে ভালো করে সাজিয়ে দিই একে পর এক করে কারণ দেখতে খুব ভালো লাগবে তো প্রত্যেকটা তো সাজানো হয়ে গিয়েছে এবং ইটা বাকি রয়েছে দেখা যাক কেমন লাগে তো প্রত্যেকে এখন যে টপগুলো রয়েছে গাছ লাগানো ওই টপগুলোকে একের পর এক ধাপ করে সাজিয়ে দিয়েছি এবং দেখুন বন্ধুরা কেমন সুন্দর লাগছে প্রত্যেকে এখন প্রত্যেকটা ধাপ ধাপ করে সাজিয়ে দিয়েছি এল ও ভিই করে এবং নিচুটাও ওরকমভাবে এল ও ভিই করে প্রত্যেকটা ফুল ফুল করে সাজিয়ে দিয়েছি এবং কেমন হয়েছে বন্ধুরা আপনারা কমেন্টে বলবেন আমার তো খুব ভালো লেগেছে এবং আপনাদের কেমন লেগেছে বলবেন তো আমি এখন চলে এসেছি বিকেলের ওয়ার্কআউট করার জন্য আমি এখন চলে এসেছি আমার সন্ধ্যার নাস্তা করার জন্য আজকে সন্ধ্যা রয়েছে মাংস আর মুড়ি মা আজকে আমাকে খুব সুন্দর করে আমার সন্ধ্যার খাবারটা খাইয়ে দিল আমার আদরি ছোট বোন আর সিঁড়িতে রাজপরীর মতো বসে আছে দেখুন তো আমি এখন বসে পড়েছি ল্যাপটপ নিয়ে কিছু কাজকর্ম করার জন্য সন্ধেবেলা আমার বড় বোনও বসে পড়েছে আমাকে দেখে ল্যাপটপ নিয়ে পেন্ট করার জন্য আমি যেহেতু মহাদেবের ভক্ত তাই এখন বসে পড়েছি মহাদেবের নাম করার জন্য তো আজ আমাদের ডিনারে চিকেন আর ভাত হয়েছে তো মাছ সবার জন্য ভাগাভাগি করে দিচ্ছে তো এখন আমরা বাবা বোন আমি বসে গেছি এবং মা থালা এখানে রয়েছে মা কিচেনে যে কাজগুলো থাকে এখন সেরে নিচ্ছে বোনের খাওয়াটা দেখুন দেখছে কটকট করে এখানে দাঁড়িয়ে রয়েছে এবং বাবার কাছে উঠে পড়েছে বাবার গায়ে ওখানে মাংসের যে হাড়গুলো থাকে ও হাড়গুলো খাওয়ার জন্য বাবার কাছে উঠে পড়েছে কিট্টু যে খাবারটা এখানে পড়ে রয়েছে এবং ও না খেয়েই আমার বাবার কাছে চলে গিয়েছিল মাংসের হাড়গুলো খাওয়ার জন্য শুভরাত্রি বন্ধুরা তো আজকে এই পর্যন্তই কাল দেখা হচ্ছে এক নতুন সকালে নতুন ব্লগ নিয়ে